सकाळु सकाळु राज्यर विभिन्न स्थान में झिपिझिपि वर्षा कटक भुवनेश्वर समेत ढेंकानाल खोर्धा केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जिले में वर्षा लगी रही ए सबु जिला येलो वार्निंग जारी करा जायछि। राजधानी भुवनेश्वर में सकाळ 6 बिजुली घड़घड़ी सहित झिपिझिपि वर्षा लगी रही फल सकाळु रातिर भ्रम सृष्टि होइछि। निम्न चापरेखा प्रभाव में राज्य में एपरी वर्षा होइछि। सकाळु सकाळु राज्यर विभिन्न स्थान में झिपिझिपि वर्षा कटक भुवनेश्वर समेत ढेंकानाल खोर्धा केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जिले में वर्षा लगी रही ए सबु जिला येलो वार्निंग जारी होइछि। राजधानी भुवनेश्वर में सकाळ 6 बिजुली घड़घड़ी सहित झिपिझिपि वर्षा लगी रही फल सकाळे रातिर भ्रम सृष्टि होइछि। निम्न चापरेखा प्रभाव में राज्य में एपरी वर्षा होइछि। राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा होछि। गत काली मध्य किछि स्थान में वर्षा देखा मिलता बेले आज सकाळु राजधानी रे वर्षा आरंभ होइछि। अधिक आलोचना करबा मनीषा दास आम सहित जोड़ी होइछन्ती। मनीषा, वर्षा आम देखा पाउछु कौन मुख्यतः कारण रही पारे? कारण गत काली मध्य राज्यर किछि किछि स्थान में वर्षा होइतिला, पाणीपाग विभाग वार्निंग जारी करुथिला। देखो स्वस्तिका राज्य में पागरे गोटे बड़ परिवर्तन वर्तमान समय देखा मिली। निम्न चापरेखा प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में विशेष करके उत्तर ओडिशा और उपकूल ओडिशार विभिन्न जिले में वर्षा होता देखा मिलूँ। गत काली ही वर्षा देखा मिलूँ। राजधानी भुवनेश्वर में आप सकाळु सकाळु जो चित्र देखुंत, राजधानी भुवनेश्वर में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा आरंभ है। जहाँ रही सतर्क सूचना आज दिन सारा पाखापाखि 19 जिला को सतर्क कराई पाणीपाग विज्ञान केन्द्र, जो प्रबल अति प्रबल हल्का मध्यम धरण वर्षा नहीं किछि जिला को सतर्क करा जायछि। किछि जिले में कुआपथर वर्षा सहित पवन बेग बा झटका पवन बेग पाखापाखि 40 ରୁ 50 किलोमीटर घंटा प्रति रही पारे बोली आकलन करिछि वर्तमान समय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। सुंदरगढ़, केउंझर, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर और मयूरभंज यही जिलागुड़ी को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। यही सबु जिले में कुआपथर जनित वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी सहित कुआपथर वर्षा होई पारे एवं किछि किछि स्थान में पवन बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर घंटा प्रति रही पारे। एवं यह व्यतीत देखंतु सुंदरगढ़, यह व्यतीत झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, नयागढ़, गंजाम, गजपति, खोर्धा, पुरी, कटक, जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा ये सबु जिले में वर्षा हेबा नहीं कि बिजुली घड़घड़ी जनित वर्षा को लेकिन येलो वार्निंग जारी करा जायछि विभाग पक्षरु बा केन्द्र पक्षरु। एवं ता व्यतीत आसंता काली मध्य राज्य में यही भाव में वर्षार प्रभाव देखा मिल पारे एवं पवन सहित कुआपथर वर्षा आसंता काली रही। तेणु ताकू नहीं सतर्क कराई पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आसंता काली मयूरभंज, केउंझर, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक और बालेश्वर उपकूलवर्ती जिलागुड़िक रही। उत्तर ओडिशार किछि जिला रही। यही सबु जिले में वर्षा हेबा नहीं कि आकलन करुछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। एवं ता व्यतीत जदि देखा 21 ରୁ 22 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा हेबा नहीं कि आकलन वर्तमान समय पर्यंत करा जाउछि। तेबे पश्चिम गांगेय उपत्यकार नहीं तेलंगाना पर्यंत जो निम्न चापरेखा वर्तमान समय सक्रिय रही तार प्रभाव में विशेष करके उत्तर ओडिशा और उपकूल ओडिशा रे वर्षा देखा मिलूँ। राजधानी भुवनेश्वर चित्र आप देखुं। राजधानी भुवनेश्वर में सकाळु सकाळु झिपझिप वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी जहाँ वर्तमान समय देखा मिलूँ। से भाव में आगामी 3 घंटा पर्यंत किछि जिला को सतर्क करा जायछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु। आगामी 3 घंटा पर्यंत यह सब जिला गुड़िकरे वर्षा हेबा नहीं कि आकलन करा जाउछि। तेणु येलो वार्निंग 3 घंटा पई जारी करा जायछि। ढेंकानाल, कटक, खोर्धा एवं केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर यही 4 जिले में आगामी 3 घंटा पई वर्षा को लेकिन येलो वार्निंग जारी करा जायछि। आपण देखुथिबे विगत दिन में केउं भाव में तापमात्रार ट्रेंड राज्य में देखा मिलता। तेणु ये डराउथिला कि मे जून मासरे तापमात्रा बा ताती केते अधिक बढ़ी जाय पारे कि दीर्घ दिन हम
वर्षा हेउनथिबा कारणरू माटी संपूर्ण भाव में सुखी जाइतिला जे कारणरू अधिक तापमात्रा अनुभूत हेउतिला गुळगुळी गरम अनुभूत हेउतिला तेणु ये निम्नचाप रेखा प्रभाव में जो वर्षा वर्तमान समय राज्य में देखा मिलूँ बढ़ुवा तातीरू ये निश्चित भाव में राज्यवासी आश्वस्ति आनीदेव बोली जहाँ आकलन करा केन्द्र पक्षर तेणु लगातार आगामी 22 तारीख पर्यंत राज्य में यही भाव में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा और किछि स्थान में कुआपथर वर्षा राज्य में देखा मिल पारे। स्वस्तिका मनीषा तबे ये वर्षा वार्निंग तो 3 घंटा जहाँ जारी करा कथा आपण कहते वार्निंग किछि स्थान पाणीपाग विभाग कही किंतु बड़ कथा हूँ जे प्रभाव केवल आज आसंता काली ए भितर देखा मिल ना आउ किछि समय पर्यंत ये वर्षार प्रभाव देखा मिल पारे राज्यर विभिन्न स्थान में। देखो आसंता 22 तारीख पर्यंत राज्य में निम्नचाप रेखा प्रभाव में वर्षा हेबा नहीं कि पाणीपाग केन्द्र ए पर्यंत आकलन करिछि तेणु निम्नचाप रेखार प्रभाव जेते दिन रहिबो राज्य में सेतिकी दिन पर्यंत राज्य में वर्षा हेबा नहीं कि आकलन करा जाउछि एवं वर्षार परिमाण जदिओ बहु अधिका नुहे कि हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबो किंतु एई वर्षा निश्चित भाव में राज्यवासी को आश्वस्ति दबो विशेष करके उत्तर ओडिशा एवं उपकूल ओडिशार जो राज्य गुड़िक रही जहां सतर्क करा जाइछि वर्षा नहीं कि से राज्य गुड़िक तापमात्रा सामान्य कम हबार देखा निश्चित भाव में मिल पारे कारण ट्रेंड तापमात्रा आप देखु फेब्रुआरी मासरे 37 डिग्री पर्यंत द्वितीय सप्ताह तापमात्रा छुई तेणु ये विगत 50 वर्ष भितर सर्वाधिक तापमात्रा बोली आकलन करा जाउतिला तेणु जेतेबेले वर्षा होछि राज्य में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा किछि किछि जिल्ला रे कुआपथर जनित वर्षा नहीं कि कुआपथर वर्षा नहीं कि मध्य केन्द्र आकलन करुछि तेणु ये वर्षा राज्यवासी को निश्चित भाव में आश्वस्ति आनिबो तातीरु त्राही मिलिबो बोली कुआ जाय पारे कारण 35 डिग्री आमे देखु मनीषा जी फेब्रुआरी आरंभ ही खरा बढ़ी ये वर्षा हुई तो सामान्य आश्वस्ति राज्यवासी आनी पारे। धन्यवाद मनीषा आलोचना।